तेलंगाना दक्कन न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम में बढ़ते हैं। ख़बर की जानिब गुज़िश्ता रात शहर हैदराबाद व सिकंदराबाद के मुख्तलिफ़ इलाक़े जात भारी बारिश में दहल गए। बताया गया कि जिसकी वजह से राहगीरों को काफ़ी तकालीफ़ का सामना करना पड़ा। कई मकामात पर पानी जाम होने की वजह से आवाम को दुश्वारियों से गुज़रना पड़ा। अचानक हुई इस बारिश से लेकर हैदराबाद में आम जिंदगी दरहम बरहम हो गई। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरी कर लें। आलमी, मुल्की, रियासती, मुकामी ख़बरों के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल तेलंगाना दक्कन न्यूज़।